Good afternoon, students. Good afternoon, parents. How are you all? I hope you all are fine. Yes. So, students, today is our maths lecture. आज का जो हमारा lecture है वो है maths. Yes. You are ready? Okay. So, before we start our new topic, we will revise the numbers till we had completed. Okay. हम हमारा टॉपिक स्टार्ट करने से पहले जितना नंबर्स हमने किया है लास्ट लेक्चर तक उतना हम क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे. व्हाट वी विल डू स्टूडेंट्स, वी विल रिवाइज. ओके, चलो स्टार्ट काउंटिंग विद मी. 1 2 से लाउडली 3 4 5 6 7 8 9 10 10 Okay, then after 10 11 12 13 14 15 till number 1 5 15 we have completed. Yes. So today we will start with our new topic, and our new topic is number 16. आज जो हम topic start करेंगे वो new है, और हमारा जो topic है आज का वो है number 16. Say loudly number 16. Yes. Okay, so you all are ready to write number 16. Good. Before that, we will write our today's date. उससे पहले हम क्या करेंगे? Yes, we will write today's date. And our today's date is 2nd March 2021. आज का हमारा डेट है 2nd March 2021. Okay, अब February फिनिश हो गया है. अब न्यू मंथ स्टार्ट हुआ है वो है मार्च. ओके स्टूडेंट्स, वी विल राइट द डेट अबाउट 2nd March 2021. ओके, एंड आवर सब्जेक्ट इज मैथ्स. Okay, and our today's topic is number 16. You have to write the today's topic about. Number 16. Okay, now I am making my book here. अब मैं यहाँ पर मेरा book बना रही हूँ. You have to take out your books. So students, I have made my book here. We'll start writing number 16. Okay. आपने डेट लिखा, नंबर 16 जो हमारा टॉपिक है वो लिखा. Yes, good. Now we will start writing, and number 16 comes after number 15. Number 15 के बाद आता है number 16. Okay, students. चलो, we will start. So first we will write number 16. How we will write? Yes, I'll show you. First we'll write number 1 like this. पहले हम number 1 लिखेंगे. Then after number 1 we'll write number 6. Okay? It will become number 1, 6, 16. ये हो गया हमारा number 16. Yes? Now again we will write 1, then beside number 1 6 1 6 16. Say loudly 1 6 16. Now again we will write number 1. You have to touch the line and write and say and write 6 1 6. Yes, number 16. Okay, you have to say and write 1 6.
16. Yes, 16. Good. Now again. Same, write one. Slowly. 1, 6. 1, 6. Yes, 16. Say 1, 6. 16. Now in next line, again. 1, 6. 1, 6. 16. Say loudly. 1, 6. 1, 6. 16. Now again. 1, 6. 1, 6. 1, 6. 16. Again. 1, 6. 1, 6. 16. Yes, you have to say it right and touch the line. 1, 6. 1, 6. Say loudly, students. 1, 6. Yes, number 16. Number 16 comes after number. Say loudly. Yes, 1, 5, 15. Okay, now again we will write the next line. 1, 6. 1, 6. 16. Again. 1, 6. 1, 6. 16. Yes, very good. Now again, here in the next box. 1, 6. Say loudly. 1, 6. Yes, 1, 6. 16. Good. Now again. 1, 6. 1, 6. 16. Say loudly. 1, 6. 16. Now here. 1, 6. 1, 6. Yes, 16. 1, 6. 1, 6. 16. Now here, again, write number 1, 6. 1, 6. 16. Good. Now here, 1, 6. 1, 6. 16. Yes. You have to say it right and touch the line. Okay, students? 1, say 1, 6. 1, 6. Yes. 16. Which number is this, students? Ye kaun sa number hai? Yes. 1, 6. 16. You have to say and write. 1. Say loudly. 1, 6. 1, 6. 16. Good. Now in the next line. 1, 6. 1, 6. 16. Yes. Good. Again. 1, 6. Say 1, 6. 16. Say 1, 6. 16. Good. Now in the next box. 1, 6. 1, 6. Yes, very good, students. 16. Which number is this? 16. आपको इसे ही बोल के लिखना है और लाइन टच करके लिखना है. Good. Now again.
कलर करना है नंबर 16 तक।
सो फर्स्ट इज नंबर 10, जहाँ तक नंबर 16 नहीं आता हम उसको कलर करेंगे। आपको कलर से कलर करना है, मैं पेंसिल से कर रही हूँ, आपको कलर से कलर करना है। ओके ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट इज नंबर 11, वी विल ऑल्सो कलर दिस नंबर 11। आपको कलर से कलर करना है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट इज नंबर 12, कलर करो नंबर 12 को। ये बॉक्स को भी हमें कलर करना है। ओके नेक्स्ट इज नंबर 13, कलर करो, यू हैव टू कलर द नंबर 13 बॉक्स। नेक्स्ट इज नंबर 14, कलर करो, आपको अच्छे से कलर करना है। नेक्स्ट इज 15, नेक्स्ट इज 16 एंड अप टू 16 वी हैव टू कलर ऑल द बॉक्सेस। यस, सो वी हैव डन 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, हमने यहाँ तक कलर कर दिया है। यस स्टूडेंट्स, ओके गुड। नाउ द नेक्स्ट इज पेज नंबर 23, आपको ये भी होमवर्क करना है। ये पेज नंबर 22 एंड 23 आपको होमवर्क करना है, कंप्लीट करना है और फोटोज क्लिक करके मुझे सेंड करना है, प्लस आपकी नोटबुक का 16 नंबर 2 पेजेस आपको ये भी करके सेंड करना है। ओके ओके स्टूडेंट्स, फिर से मैं बोल रही हूँ, आपको ये 16 2 पेजेस आपके मैक्स नोटबुक में करना है। एडुमैक्स बुक में बुक नंबर 5 में पेज नंबर 22 एंड 23, ये दोनों भी आपको करना है होमवर्क और मुझे फोटोज सेंड करना है। ओके नाउ इट्स टाइम फॉर आवर ड्राइंग लेक्चर। सो स्टूडेंट्स, अब हमारा ड्राइंग का लेक्चर है। वी विल रिमूव आवर एडुमैक्स बुक नंबर 5, इट्स पेज नंबर 34। सो व्हाट इज द कलर ऑफ एन एप्पल, कलर द एप्पल। अब यहाँ पर हमें क्वेश्चन पूछा है एप्पल का कलर क्या है, व्हाट इज द कलर ऑफ एप्पल। सो यू ऑल नो द कलर ऑफ एप्पल, आप सबको पता है एप्पल का कलर क्या है। चलो जस्ट से मी, यस वेरी गुड, एप्पल का कलर है रेड। सो आपको क्या करना है, रेड कलर लेना है और रेड कलर से हम क्या करेंगे, एप्पल को कलर करेंगे। ओके सो वी विल स्टार्ट कलरिंग फ्रॉम रेड कलर, आपको रेड कलर लेना है। ओके स्टूडेंट्स, और आराम से स्लोली स्लोली आपको क्या करना है, कलर करना है लाइक दिस। पहले हम करेंगे बॉर्डर्स, स्लोली स्लोली आपको कलर करना है स्टूडेंट्स। ऐसे जैसे टीचर ने पहले बॉर्डर्स को कलर किया है, वैसे आपको पहले बॉर्डर्स को कलर करना है। स्लोली स्लोली इन दिस वे यू हैव टू कलर, आपको ऐसे ऐसे कैसे भी कलर नहीं करना है, इन अ वन वे आपको एक ही वे में कलर करना है। स्लिपिंग लाइन टू स्लिपिंग लाइन वे में करो, ऐसे ऐसे या ऐसे ऐसे कुछ भी नहीं करना है, उससे आपको क्या होगा, कलरिंग अच्छा नहीं लगेगा।
सो स्टूडेंट जैसे मैंने यहाँ पर कलर किया है वैसे ही आपको रेड कलर से आपके बुक में कलर करना है ओके और कलर करने के बाद आप क्या करोगे यू हैव टू सेंड मी द फोटोज आपको मुझे फोटोज सेंड करना है ओके स्टूडेंट्स फिर हम नेक्स्ट टॉपिक फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में आएंगे एक न्यू टॉपिक के साथ ओके टिल दैट स्टे एट होम स्टे सेफ डोंट गो आउटसाइड बाहर नहीं जाना है घर पे रहिए सेफ रहिए ओके चलो बाय टेक केयर हैव अ नाइस डे गुड बाय